चलो बेटा आ जाओ सब लोग ऑनलाइन। आज का टॉपिक है टेरिडो फाइट। क्या है आज? टेरिडो फाइट। अपने अपने नाम लिख दो बेटा। हीर तानिया यशवी देव आ गया कीर्तन काव्या मालव वंश हेली ध्वनित हे त्वी हेता गुड साक्षी हेत जैनम कशिश पारमी। बेटा सब अपने अपने नाम लिख दो चलो फटाफट, फिर हम आज का टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं। चलो फटाफट। जितने भी लोग बेटा अभी ऑनलाइन नहीं है प्लीज ऑनलाइन हो जाओ। ना नाम लिखना बेटा। जो भी लोग बेटा ऑनलाइन हो रहे हैं अपना नाम लिखना। ओके धैर्य आ गया। चलो सो कैन वी स्टार्ट नाउ बेटा? क्या हम स्टार्ट कर दें? कृष्णा बेटा हो सके तो एक बार वो महर्षि को एक कॉल कर दो बेटा। महर्षि ऑनलाइन नहीं है के? फिर हेली है? हेली है ओके। साक्षी भी है। फ्रैनी? फ्रैनी ऑनलाइन नहीं है बेटा। फ्रैनी नहीं है, महर्षि नहीं है के? सबको बोलो बेटा ऑनलाइन हो जाए और अपना नाम लिख दें। वो जानवी भी नहीं है। ओके सो कैन वी स्टार्ट बेटा? ओके नाउ द फर्स्ट टेरिडो फाइट। सो व्हाट इज टेरिडो फाइट के एंड हु प्रपोज द वर्ड टेरिडो फाइट? सो द वर्ड टेरिडो फाइट वॉज प्रपोज्ड बाय दे वर्ड टेरिडो फाइट वॉज प्रपोज्ड बाय हीकल। प्रपोज्ड बाय द हीकल के सो द वर्ड टेरिडो फाइट वॉज प्रपोज्ड बाय हीकल एंड द स्टडी ऑफ टेरिडोफाइट इज नोन एज द टेरिडोलॉजी। जैसे हमने पढ़ा था आगे आल्गी, द वर्ड आल्गी वॉज गिवन बाय लिनियस, द वर्ड ब्रायोफाइट वॉज गिवन बाय द ब्रॉट रॉबर्ट ब्रॉन। सेम वे द वर्ड टेरिडोफाइट वॉज गिवन बाय द हिकेल एंड द स्टडी ऑफ
pteridophyte is known as pteridology. जैसे study of algae is known as the algology, same way study of bryophyte is known as bryology, study of pteridophyte is known as the pteridology. Then the pteridophyte is the reptile of the plant kingdom. It is also known as reptile of plant kingdom. It is known as the reptile of the plant kingdom. जैसे हम bryophyte को क्या बोलते थे बेटा, amphibian. Why? Because the bryophyte, they are live in the soil, but for reproduction they require the water, so they live in both water as well as the soil. That's why it is known as the amphibian. Same way it is the first terrestrial plant. जैसे animal में first terrestrial animal कौन सा था, reptile, वैसे ही the pteridophyte is the first terrestrial plant. That's why it is known as the reptile of the plant kingdom. उसको क्या बोलते बेटा, reptile of the plant kingdom. Now the next point is the pteridophyte is the first vascular cryptogamy. It is the first, पहले उसका habitat ले लेते बेटा, habitat where this pteridophyte is found. So pteridophyte is found in the, they are found at damp moist soil. Also they are present at the shady area. Okay, also found at shady place. And some of the pteridophyte is flourish in the, well flourish in the sandy soil. Okay, some pteridophyte are well flourish and sandy soil. Now जैसे bryophyte में हमने देखा था कि they are live in the sandy area, same way here they are also live in the sandy area, so they are known as the syophytic. का मतलब क्या है बेटा, they are live in the moist and the sandy area, they are known as the syophytic. Now this characteristic So, this pteridophyte is the first vascular cryptogamy. It is a first vascular cryptogamy. बेटा हमने plant kingdom को दो part में divide किया था, cryptogamy and phanerogamy. Cryptogamy means flowerless and phanerogamy means flowering plant. Cryptogamy means flowerless and the phanerogamy means flowering plant. तो यहां पर ये cryptogamy है, means flowerless, but they possess the vascular tissue. It possesses vascular tissue. क्या होगा बेटा उसमें, xylem and phloem. Means vascular tissue, xylem and the phloem is present. But हम सबको पता है xylem में चार पार्ट होते हैं, xylem tracheids, xylem vessels, xylem parenchyma and xylem fiber. चार पार्ट होते हैं xylem में, tracheids, vessels, parenchyma and the fiber. Same way phloem में भी होते हैं, companion cell, sieve tube,
फ्लोएम पेरेंकाइमा एंड फ्लोएम फाइबर, उसमें से यहां पर एंटेरिडोफाइट फाइट दे जाइलम डू नॉट पजेस दे जाइलम वैसल्स के मीन जाइलम वैसल्स नहीं होंगे, ट्रेकेड्स होगा, जाइलम पेरेंकाइमा होगा और जाइलम फाइबर होगा, बट दे डू नॉट पजेस दे जाइलम वैसल्स, ये आपको याद रखना है बेटा, जाइलम वैसल इज एब्सेंट। एंड देन फ्लोएम, फ्लोएम डॉन्ट पजेस दे कंपेनियन सेल, कंपेनियन सेल इज एब्सेंट, क्या होगा बेटा, कंपेनियन सेल एब्सेंट होगा। के सो फ्लोएम डॉन्ट पजेस द कंपेनियन सेल एंड द जाइलम डू नॉट पजेस द जाइलम वेसल्स, मीन्स जाइलम एंड फ्लोएम इज प्रेजेंट, वस्क्यूलर टिश्यू इज प्रेजेंट, बट इट इज प्रिमिटिव टाइप ऑफ द वस्क्यूलर टिश्यू इज प्रेजेंट। तो यहां हम लिख सकते बेटा के टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट पजेस प्रिमिटिव, प्रिमिटिव वस्क्यूलर टिश्यू। क्लियर बेटा, यहां तक पता चला। नाउ इन दिस टेरिडोफाइट, टेरिडोफाइट इट इज वेल डेवलप्ड एंड दे पजेस द रूट स्टेम एंड लीव्स लाइक स्ट्रक्चर। सो दिस टेरिडोफाइट पजेस द ट्रू रूट स्टेम एंड लीफ स्ट्रक्चर, मीन्स हमने बेटा आल्गी में पढ़ा नो रूट नो लीव्स नो स्टेम इज प्रेजेंट, एंड ब्रायोफाइट में हमने देखा रूट लाइक स्टेम लाइक एंड द लीफ लाइक स्ट्रक्चर, यहां पर क्या होगा रूट स्टेम एंड लीव्स आर प्रेजेंट। अब यहां पर द रूट, द फर्स्ट इज द रूट, के सो रूट आर शॉर्ट लिव्ड, द रूट आर शॉर्ट लिव्ड एंड देन कन्वर्ट इंटू एडवेंटिशियस रूट। एक्चुअली व्हाट इज एडवेंटिशियस रूट, ऑलवेज बेटा कोई भी अगर मैं यहां पर एक सीड बनाता हूं तो सीड में दो पार्ट ग्रो होते हैं, एक प्लूम्यूल ग्रो होता है जिसको हम बोलते हैं स्टेम प्लूम्यूल, और दूसरा ग्रो होगा जिसको हम बोलते हैं रूट, और इट इज नोन एज ए रेडिकल, रेडिकल में से क्या बनता है रूट बनता है, प्लूम्यूल में से क्या डेवलप होगा बेटा स्टेम डेवलप होगा। के बट ये जो पार्ट है जहां से प्लूम्यूल ग्रो हो रहा है और ये जो पार्ट है जहां से रेडिकल ग्रो हो रहा है, सो दैट पार्ट इज नोन एज द, दिस इज नोन एज द रेडिकल ओरिजिन एंड दिस इज कॉल्ड प्लूम्यूल ओरिजिन, मीन्स द रूट विच इज डेवलप फ्रॉम रेडिकल, जहां जो रूट रेडिकल में से डेवलप होते हैं उसको हम ट्रू रूट बोलते हैं, और वो रूट आगे चल के एडवेंटेशियस, एडवेंटेशियस का मतलब जो प्लूम्यूल में से अराइज होते हैं रूट उसको क्या बोलते हैं बेटा एडवेंटेशियस रूट, एडवेंटेशियस रूट का मतलब द रूट डेवलप अदर देन रेडिकल, ऑलवेज रूट कहां से डेवलप होते हैं बेटा रेडिकल में से, बट रेडिकल के अलावा कहीं से भी रूट डेवलप हो
उसको क्या बोलते हैं एडवेंटेजियस रूट। तो यहां पर भी ऐसा होता है, रूट पहले शॉर्ट लिव्ड होंगे, मीन्स जो रेडिकल में से जो रूट निकलेगा वो शॉर्ट लिव्ड, शॉर्ट लिव्ड का मतलब बहुत अंदर तक नहीं जाएगा, यहां तक ही रहेगा। फिर ऊपर जो स्टेम होगा स्टेम में से भी रूट निकलेंगे और वो डीप पोर्शन तक जाएंगे। मेन जो मेन रूट होंगे वो बहुत छोटे होंगे और फिर स्टेम में से रूट निकलेंगे और वो जमीन के अंदर तक जाएंगे। क्लियर बेटा? अब आगे देखते हैं बेटा। नाउ रूट के बाद उसके बाद है स्टेम। स्टेम मे बी इरेक्ट, मे बी इरेक्ट और प्रोस्ट्रेट। इरेक्ट का मतलब खड़ा होगा और प्रोस्ट्रेट का मतलब वो जमीन पे फैला हुआ होगा। समटाइम अंडरग्राउंड स्टेम इज प्रेजेंट, समटाइम अंडरग्राउंड स्टेम इज प्रेजेंट एंड दिस अंडरग्राउंड स्टेम इज नोन एज द राइजोम्स। इट इज नोन एज द राइजोम्स एंड इट इज नोन एज राइजोम्स। देखो बेटा लास्ट टाइम हमने देखा था राइजॉइड्स, क्या देखा था राइजॉइड्स। राइजॉइड्स का मतलब क्या था? इट इज अ रूट लाइक स्ट्रक्चर जो ब्रायोफाइट में था। राइजॉइड्स यहां पर मैं वापस दिखता हूं, राइजॉइड हमने बोला था, राइजॉइड एक्चुअली इट इज द रूट लाइक स्ट्रक्चर और वो किस में होता है? ब्रायोफाइट में। राइजोम एक्चुअली इट इज स्टेम, अंडरग्राउंड स्टेम, इट इज नोन एज द राइजोम्स। यानी ये वर्ड बेटा आपको आ सकता है एमसीक्यू में के अगर अंडरग्राउंड स्टेम है तो उसको क्या बोलते हैं? राइजोम्स बोलते हैं इन द टेरिडोफाइट। एंड लास्ट इज द लीफ, लास्ट इज द लीफ। दो टाइप के हैं, वन इज मैक्रोफाइलस एंड माइक्रोफाइलस। मैक्रोफाइलस एंड माइक्रोफाइलस। सो व्हाट इज मैक्रो एंड माइक्रो? मैक्रो का मतलब लार्जर लीव्स, लीव्स लार्जर देन द स्टेम, लीव्स लार्जर देन स्टेम। यहां पर लीव्स smaller than stem. So the leaves larger than the stem, it is found in PPM. Example, it is Pteridium teres and Marshallia. Pteridium teres and the Marshallia, sorry बड़ा, it is Marshallia and in the smaller it is ELS. ELS का मतलब equisetum, L का मतलब lycopodium and S मतलब selaginella, means here it is ELS short form, here it is PPM short form. क्लियर? सो दिस इज द ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ द टेरिडोफाइट। बेटा एक बार फिर से बोलता हूं, वर्ड टेरिडोफाइट वॉज प्रपोज बाय द हिकेल। द स्टडी ऑफ टेरिडोफाइट इज नोन एज टेरिडोलॉजी। इट इज नोन एज द रेप्टाइल, वाई? बिकॉज इट्स द फर्स्ट फुल्ली टेरिस्ट्रियल प्लांट, दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड द रेप्टाइल। हैबिटेट फाउंड इन द डैम्प मॉइस्ट सॉइल, ऑल्सो फाउंड इन द शेडी प्लेसेस, सो इट इज नोन एज सायोफाइट्स। कैरेक्टरिस्टिक्स, फर्स्ट वस्क्यूलर क्रिप्टोगेमी, यहां पर मैं एक और लाइन कर देता हूं बेटा, इट इज फर्स्ट वस्क्यूलर क्रिप्टोगेमी एंड इट पजेस द वस्क्यूलर टिश्यू दैट इज जाइलम एंड द फ्लोएम। बट जाइलम में जाइलम वेसल्स एब्सेंट होगा और फ्लोएम में कंपेनियन सेल एब्सेंट होगा। ओके, टेरिडोफाइट पजेस द ट्रू रूट स्टेम एंड लीव्स। तो रूट जो होंगे वो बहुत छोटे होंगे। फिर फॉल्स रूट भी डेवलप होंगे, कहां से? स्टेम में से, उसको बोलते हैं एडवेंटेशियस रूट।
ट्रू रूट बहुत स्मॉल होंगे एंड स्टेम है वो इरेक्ट भी होगा, प्रोस्ट्रेट भी होगा, कई बार अंडरग्राउंड भी होगा, जिसको हम राइजोम बोलते हैं। लीव्स होंगे दो टाइप के, दैट इज लार्जर देन स्टेम, स्मॉलर देन द स्टेम। लार्जर वन इज नोन एज मैक्रोफाइलस, स्मॉलर वन इज नोन एज द माइक्रोफाइलस। नाउ वन मोर थिंग, देयर आर टू टाइप्स ऑफ मोर लीव एंड दैट इज नोन एज द स्पोरोफिल एंड ट्रोपोफिल। स्पोरोफिल लीव्स प्रोड्यूस द स्पोर, इट विल प्रोड्यूस स्पोर एंड ट्रोपोफिल मीन्स हेल्प इन फोटो सिंथेसिस। के सॉरी, जो लीव्स स्पोर प्रोड्यूस करेंगे उसको बोलते हैं स्पोरोफिल, और जो लीव्स फोटोसिंथेसिस करते हैं उसको बोलते हैं ट्रोपोफिल्स। क्लियर बेटा, यहां तक पता चल गया? यस, ओके, यस बेटा। एक्चुअली द टेरिडोफाइट प्लांट बॉडी इज नोन एज द कॉर्मोफाइट। व्हाई इट इज कॉल्ड कॉर्मोफाइट? बिकॉज दे पजेस द ट्रू रूट स्टेम एंड लीव्स, सो इट इज नोन एज कॉर्मो क्रोमोफाइट भी बेटा उसको बोलते हैं। यहां तक बेटा अगर सबको पता चल गया है थम कर दो तो हम आगे बढ़े। चलिए बेटा फटाफट, मैं इसका फोटो ले लेता हूं। यहां तक बेटा सबको पता चल गया तो हम आगे बढ़ते हैं। ओके, सब लोग बेटा थम कर दो फटाफट। चलो बेटा हो गया, मैं फोटो ले लेता हूं एक। ओके, नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज, नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बेटा आगे बढ़ते हैं अभी। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा? तो वो है लाइफ साइकिल। क्या है? लाइफ साइकिल। सो व्हाट इज लाइफ साइकिल ऑफ द टेरिडोफाइट? जैसे हमने आगे पढ़ा था लाइफ साइकिल ऑफ दी ब्रायोफाइट। बड़े एक इंपॉर्टेंट कॉल है, रिसीव कर लेता हूं। हेलो हेलो, हाँ बोलो, हाँ बोलो। ना वांधो नहीं, आपसे तुमने चाली आप ले लो। अरे आप तो मैं बात करूं। दादा चाबी आप दो ना, इसी निकलवाया है। हाँ हाँ, चलो। सो नाउ द नेक्स्ट पॉइंट इज द लाइफ साइकिल बेटा। लाइफ साइकिल क्या है? तो जैसे हमने टेरिडोफाइट ब्रायोफाइट में पढ़ा था, वैसे ही यहां पर भी लाइफ साइकिल आपको पढ़ना है। कि मैं यहां टाइटल देता हूं लाइफ साइकिल ऑफ द टेरिडोफाइट, लाइफ साइकिल। अब देखो बेटा यहां मैं लिखता जाऊंगा, यहां मैं लाइफ साइकिल ड्रॉ कर रहा हूं। सो नाउ इन लाइफ साइकिल ऑफ टेरिडोफाइट, फर्स्ट ऑफ ऑल द टेरिडोफाइट द मेन बॉडी इज द डिप्लॉयड।
के द मेन बॉडी दे मेन बॉडी एज डिप्लॉयड. जैसे बेटा हमने ब्रायोफाइट में पढ़ा था, तो ब्रायोफाइट में क्या था, द मेन बॉडी इज हैप्लॉयड. मेन फेज मेन प्लांट बॉडी द स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी इट पजेस द रूट स्टेम एंड लीव्स एंड दिस स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी पजेस रूट स्टेम एंड लीव्स. द मेन प्लांट बॉडी पजेस द रूट स्टेम एंड लीव्स. अब देखो बेटा कैसे होता है, तो यहां पर मैं एक एक चीज आपको ड्रॉ करके बता रहा हूं कि दिस इज द मेन प्लांट बॉडी, दिस इज द मेन प्लांट बॉडी ऑफ द टेरिडोफाइट. उसके ऊपर बेटा यहां लीफ होंगे ऐसे, एंड इट पजेस द रूट, उसके रूट भी होंगे बेटा. सो दिस प्लांट बॉडी इज डिप्लॉयड, इट इज डिप्लॉयड. बेटा मैं यहां 2n लिख रहा हूं, इट इज डिप्लॉयड प्लांट बॉडी एंड दिस इज नोन एज द स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी. क्या बोलते हैं बेटा इसको, स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी. क्लियर. एंड दिस इज नोन एज द रूट, दिस इज कॉल्ड द स्टेम एंड दिस इज कॉल्ड द लीफ. नाउ अब यहां याद रखना कि जैसे ब्रायोफाइट में मेन बॉडी क्या था, हैप्लॉयड था, तो इसको हमें गैमेटोफाइटिक बोला था और वो गैमेट प्रोड्यूस करता था. यहां मेन बॉडी क्या है, मेन बॉडी इज स्पोरोफाइटिक, तो वो क्या प्रोड्यूस करेंगे बेटा, स्पोर. बट स्पोर कहां से प्रोड्यूस होंगे, तो स्पोर इज प्रोड्यूस फ्रॉम द स्पोरेंजिया. अब वो क्वेश्चन, स्पोरेंजिया कहां होंगे, तो स्पोरेंजिया इज प्रेजेंट इन द स्पोरोफिल. अब स्पोरोफिल कहां होंगे, एक एक चीज हम डिस्कस करते हैं बेटा कि द स्पोरोफाइटिक, देखना बेटा स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी, स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी प्रोड्यूस स्पोर बाय मियोसिस, प्रोड्यूस द स्पोर बाय मियोसिस एंड दिस स्पोर प्रोड्यूस फ्रॉम स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया एंड दिस स्पोरेंजिया बोन ऑन द स्पोरोफिल एंड द ग्रुप ऑफ स्पोरोफिल फॉर्म्ड द कोन और इट इज नोन एज द स्ट्रोबिलस. बेटा मैंने बहुत कुछ लिख दिया, पर यहां ध्यान से जो जो चीज मैं अभी रेड लाइन कर रहा हूं वो आप याद रखना. इट इज प्रोड्यूस बाय स्पोर, और स्पोर कैसे प्रोड्यूस होंगे, बाय मियोसिस. स्पोर कहां प्रोड्यूस होंगे, स्पोरेंजिया. अब स्पोरेंजिया कहां होगा, ऑन द स्पोरोफिल. कहां पर होगा, स्पोरोफिल, और जो स्पोरोफिल का जो ग्रुप होगा उसको बोलते हैं स्ट्रोबिलस. देखो बेटा अब यहां पर मैं आपको बहुत ही ध्यान से यहां मैं दिखा रहा हूं आपको कि सपोज
दिस इज द कोन, ये क्या है बेटा कोन है। अब ये कोन को मैं एनलार्ज कर रहा हूं, ये कोन को मैं एनलार्ज कर रहा हूं, तो ये कोन ऐसा होगा बेटा, देखो ये कोन कैसा होगा। सो कोन एज नाउ लुक्स लाइक दिस, दिस इज द कोन, ऐसा होगा बेटा कोन। ये एक्चुअली कोन है क्या? सो द कोन इज अ ग्रुप ऑफ स्पोरोफिल, स्पोरोफिल मतलब इट्स अ लीफ, स्पोरोफिल मतलब लीफ विच प्रोड्यूस द स्पोर। तो उसके ऊपर मैं यहां पर लीफ दिखा दूं बेटा, ये वन देन टू के देन यहां पर दिखाऊं थ्री, ये सब क्या है बेटा लीफ है के दिस इज कॉल्ड दी। अब मैं यहां लेबल कर रहा हूं फिर से बेटा, दिस कोन लाइक स्ट्रक्चर इज नोन एज दी स्ट्रोबिलस, स्ट्रोबिलस हैज द लीफ लाइक स्ट्रक्चर नोन एज दी स्पोरो, स्पोरोफिल एंड इनसाइड दिस स्पोरोफिल हैज दी स्पोरेंजिया, जो मैं बेटा ब्लू कलर से बना रहा हूं, ध्यान से देखना, जो मैं ब्लू कलर से बना रहा हूं, ये रहा वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, कितने भी आप बना सकते हो। और दिस इज द स्पोरेंजिया, दिस इज कॉल्ड द स्पोरेंजिया। अब मैं बेटा स्पोरेंजिया आपको एनलार्ज करके बता रहा हूं, स्पोरेंजिया आपको मैं एनलार्ज करके दिखा रहा हूं, ध्यान से देखना बेटा। ये अब यहां क्या होगा कि सपोज दिस इज द स्पोरोफिल, ये है स्पोरोफिल, ऐसे है स्पोरोफिल, राइट, ऐसे स्पोरोफिल है। तो स्पोरोफिल के अंदर क्या होगा, दिस इज कॉल्ड द स्पोरेंजिया, दिस इज कॉल्ड द स्पोरेंजिया। सो दिस इज नोन एज द स्पोरोफिल एंड दिस इज कॉल्ड द स्पोरेंजिया एंड इनसाइड द स्पोरेंजिया इट पजेस द स्पोर, उसके अंदर क्या होंगे बेटा स्पोर होंगे। क्लियर? मैं सिंपली जैसे हमने ब्रायोफाइट में बेटा पढ़ा था कि ब्रायोफाइट में क्या था, द मेन प्लांट बॉडी इज गैमेटोफाइटिक, तो वो गैमेट प्रोड्यूस करता था। अब यहां पर मेन प्लांट बॉडी क्या है, स्पोरोफाइटिक, तो वो स्पोर प्रोड्यूस करेंगे। बट स्पोर कहां से प्रोड्यूस होंगे, तो स्पोर इज प्रोड्यूस इन द स्पोरेंजिया, बट स्पोरेंजिया कहां होंगे, स्पोरोफिल में, स्पोरोफिल कहां होंगे, स्ट्रोबिलस में। क्लियर? मैं यहां आपको ब्रीफ एक चार्ट बनाता हूं बेटा कि पहले होगा स्ट्रोबिलस, यहां नहीं बना रहा हूं, यहां मैं लिख रहा हूं, पहले होगा स्ट्रोबिलस, स्ट्रोबिलस में क्या होंगे, नंबर ऑफ स्पोरोफिल, स्पोरोफिल में क्या होंगे, स्पोरेंजिया, और स्पोरेंजिया में क्या होगा, स्पोर। एंड दिस स्पोर इज प्रोड्यूस्ड बाय द, कैसे बनेंगे बेटा ये स्पोर, बाय मियोसिस, कैसे बनेंगे, मियोसिस से स्पोर बनेंगे, मियोसिस मीन्स काइंड ऑफ सेल डिवीजन। क्लियर बेटा, यहां तक सबको पता चला ये पॉइंट तक। नाउ दिस स्पोरेंजिया इज प्रोड्यूस द स्पोर बाय मियोसिस, उससे मियोसिस से स्पोर बनेंगे। सो नाउ यहां पर क्या होगा बेटा, मियोसिस एंड इट विल प्रोड्यूस द स्पोर, दिस इज द स्पोर, ओके। नाउ दिस स्पोर गेट जर्मिनेट, अब ये स्पोर क्या होंगे, स्पोर जर्मिनेट ऑन सॉइल एंड प्रोड्यूस, प्रोड्यूस द प्रोथैलस। देखो बेटा यहां पर अभी ये याद रखना, ये चीज बहुत जरूरी है,
दिस इज द प्रोथैलस. अब मैं यहां बेटा लिख रहा हूं, नाउ दिस पोर जर्मिनेट ऑन सॉइल एंड प्रोड्यूस ये वर्ड याद रखना बेटा, मल्टी सेल्यूलर फ्री लिविंग फोटोसिंथेटिक गैमेटो फाइटिक प्रो थैलस. याद रखना बेटा मैंने क्या लिखा, मल्टी सेल्यूलर फ्री लिविंग फोटोसिंथेटिक गैमेटोफाइटिक प्रोथैलस. मतलब बेटा यहां तक ये 2n था, ये भी कैसा था 2n, ये भी कैसा था 2n, अब यहां मियोसिस हुआ तो ये क्या हो गए n. तो यहां पर n हो गया, n का मतलब गैमेटोफाइटिक स्टार्ट, हैप्लोइड हो गया बेटा, ये वापस क्या हो गया हैप्लोइड हो गया, तो वापस यहां से गैमेटोफाइटिक फेज स्टार्ट हो गया. अब जब गैमेटोफाइटिक स्टार्ट होगा तो हमने ब्रायोफाइट में क्या देखा था, ब्रायोफाइट में पहले गैमेटोफाइट था और गैमेटोफाइट के ऊपर ही स्पोरोफाइट बनता था, अटैच्ड था, यहां पर अटैच नहीं है, यहां क्या होगा फ्री लिविंग होगा. अब गैमेटोफाइट बना तो गैमेटोफाइट में क्या होगा, मेल एंड द फीमेल सेक्स ऑर्गन. तो नाउ इन गैमेटोफाइट पजेस द मेल सेक्स ऑर्गन, और मेल सेक्स ऑर्गन को हम क्या बोलते हैं बेटा, एंथ्रीडियम. क्या बोलते हैं एंथ्रीडियम. वैसे ही उसमें होगा फीमेल सेक्स ऑर्गन होगा, और जिसको हम क्या बोलते हैं बेटा आर्किगोनियम. क्या बोलते हैं आर्किगोनियम. अब ध्यान से देखना, दिस एंथ्रीडियम प्रोड्यूस एंथ्रोजॉइड्स. एंथ्रीडियम क्या प्रोड्यूस करेंगे बेटा, एंथ्रोजॉइड्स, और वो कैसे होंगे, कॉइल्ड एंड मल्टीपल फ्लैजेला. फ्लैजेला बहुत सारे होंगे बेटा उसके ऊपर. एंड द आर्किगोनियम प्रोड्यूस द एग. आर्किगोनियम क्या प्रोड्यूस करेंगे, सो इट विल प्रोड्यूस द एग. के एंड नाउ दिस एंथ्रोजॉइड्स एंड एग कंबाइन टूगेदर दे गेट फर्टिलाइज. क्या होगा बेटा फर्टिलाइज, और उसके बाद क्या बनाएंगे 2n जाइगोट बनेगा, एंड दिस जाइगोट इज डेवलप इनटू द मेन प्लांट बॉडी, वो वापस 2n में कन्वर्ट हो जाएगा. तो यहां पर बेटा आगे क्या लिखता हूं मैं, ध्यान से देखना कि नाउ दिस गैमेटोफाइटिक बॉडी पजेस मेल एंड फीमेल सेक्स ऑर्गन दैट इज एंथ्रीडियम. क्या बनेगा बेटा एंथ्रीडियम एंड आर्किगोनियम एंड आर्किगोनियम मीन्स दो चीजें बनेगी बेटा, एक बनेगा मेल ऑर्गन होगा उसमें सेक्स ऑर्गन एंथ्रीडियम, फीमेल सेक्स ऑर्गन है आर्किगोनियम. अब जो मेल सेक्स ऑर्गन है उसमें से क्या फॉर्म होगा, उसमें से होगा मल्टी फ्लैजेलेटेड एंड कॉइल्ड मेल गैमेट, जिसको हम क्या बोलते हैं एंथ्रोजॉइड्स. क्या बोलते हैं बेटा एंथ्रोजॉइड्स. और यहां से क्या बनेगा, यहां से फॉर्म होगा एग. अब ये हैप्लॉयड है, ये भी हैप्लॉयड है, अब दोनों का क्या होगा फर्टिलाइजेशन होगा,
और जैसे ही फर्टिलाइजेशन होगा वो क्या बनाएंगे, 2N, एंड 2N इज डेवलप इनटू स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी, तो वापस क्या बन जाएगा, स्पोरोफाइटिक प्लांट बॉडी। क्लियर बेटा? अगर यहां तक कोई पता नहीं चला है तो प्लीज आप मुझे बताइए और डाउट रखिए जिससे मैं आगे कर पाऊं। यहां तक बेटा सबको पता चल गया है? मैं एक बार फिर से इसको आपको एक्सप्लेन कर देता हूं बेटा, इसको मैं फिर से एक बार एक्सप्लेन करता हूं, तब तक आपके अगर कोई डाउट है तो आप मुझे बताइए, आपके अगर कोई भी डाउट है तो आप मुझे बताइए बेटा, और मैं इसको वापस एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं। चलिए बेटा फटाफट, के जो भी डाउट है बेटा बोलिए। है बेटा किसी को कोई डाउट बताइए, चलो फटाफट। तो बेटा यहां दो पार्ट है कि ये हैप्लॉइड है, यहां तक डिप्लॉइड था, तो मैं यहां से बेटा इसको पार्ट कर रहा हूं और यहां तक ये है डिप्लॉइड, तो ये क्या हो गया, ये हो गया स्पोरोफाइटिक एंड ये हैप्लॉइड, तो ये क्या हो गया, गैमेटोफाइटिक। क्लियर? ये हो गया स्पोरोफाइटिक और ये हो गया गैमेटोफाइटिक। ओके, क्योंकि ये सारा पार्ट कैसा है बेटा, डिप्लॉइड, और ये सारा पार्ट कैसा है बेटा, हैप्लॉइड है। ओके बेटा एक बार फिर से मैं एक्सप्लेन तो कर ही देता हूं, पर यहां तक आप सब मुझे बता दो कि सबको पता चल गया कि नहीं। ओके चलिए बेटा फास्ट, सिंपल है के, बहुत ही इजी है बेटा के, चलिए फटाफट। हो गया बेटा सबको पता के? नाउ अब हम आगे देखते हैं बेटा, आगे क्या आएगा के? मैं एक बार फिर से बेटा इसको एक्सप्लेन कर देता हूं कि इससे देखो, पहले टेरिडोफाइट है, तो टेरिडोफाइट में मेन प्लांट बॉडी क्या होगा, डिप्लॉइड होगा, इसलिए मेन प्लांट बॉडी कैसा है, स्पोरोफाइटिक है। मेन प्लांट बॉडी कैसा है बेटा, स्पोरोफाइटिक है। अब मेन प्लांट बॉडी स्पोरोफाइटिक है तो वो क्या प्रोड्यूस करेंगे, स्पोर, बट स्पोर कहां से प्रोड्यूस होंगे, तो स्पोर प्रोड्यूस फ्रॉम द स्पोरेंजिया, तो स्पोरेंजिया कहां होंगे, ऑन द स्पोरोफिल, स्पोरोफिल कहां होंगे, ऑन द स्ट्रोबिलस, मींस एक स्ट्रोबिलस पे बहुत सारे ग्रीन कलर के स्पोरोफिल है, स्पोरोफिल मतलब लीफ विच प्रोड्यूस द स्पोर, और ये लीफ के अंदर क्या है, तो स्पोरेंजिया है, और स्पोरेंजिया के अंदर क्या है, तो स्पोर, मींस स्ट्रोबिलस के अंदर बहुत सारे स्पोरोफिल, स्पोरोफिल के अंदर बहुत सारे स्पोरेंजिया, और बहुत सारे स्पोरेंजिया के अंदर स्पोर। अब जैसे ही स्पोर जर्मिनेट होंगे तो वो मल्टी सेलुलर फ्री लिविंग फोटोसिंथेटिक गैमेटोफाइटिक फेस बनेंगे, तो मल्टी सेलुलर फ्री लिविंग फोटोसिंथेटिक गैमेटोफाइटिक क्या बनेगा, प्रोथेलस। ये कैसा है बेटा, ये होगा हैप्लॉइड, मींस यहां से गैमेटोफाइट स्टार्ट हो गया। अब जैसे हमने लास्ट में देखा था गैमेटोफाइट में क्या होता है, सेक्स ऑर्गन होते हैं, मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन, तो मेल सेक्स ऑर्गन एंथिडियम, फीमेल आर्किगोनियम, मेल प्रोड्यूस द एंथ्रोजॉइट्स, फीमेल प्रोड्यूस द एग, दोनों फर्टिलाइज होके वापस क्या बनाएंगे, डिप्लॉयड बॉडी बनेगा, वापस क्या बनेगा, डिप्लॉयड बॉडी बनेगा, एंड दिस डिप्लॉयड बॉडी इज अगेन डेवलप एज अ मेन प्लांट ऑर्गेनिज्म। क्लियर बेटा? यहां तक अगर पता चल गया है तो प्लीज थम कर दीजिए बेटा, मैंने वापस एक्सप्लेन कर दिया है। ओके अब हम चलते हैं, थोड़ा पॉइंट अभी बाकी है वो हम डिस्कस करते हैं, कि ये तो मैं रहने देता हूं, अब यहां पर मैं आगे एक दो लाइन मुझे लिखना है वो मैं लिख देता हूं, कि समटाइम
sometime in pteridophyte they produce the two type of the spore. Okay, in pteridophyte, pteridophytes two types of spore. One is the homosporous, homosporous. Homosporous means all the spores are the one type, then it is known as the homosporous, and the homosporous example is the Lycopodium and the Equisetum. So all spore are one type only, known as homospore. And example of the homospore are Lycopodium. Lycopodium एक plant है जिसमें से same kind के spore बनते हैं. And Equisetum, इसमें भी एक ही type के spore होते हैं. But second part is the heterosporous. And heterosporous, the spore are two types, that is male spore known as microspore and female spore known as mega स्पोर. माइक्रो एंड दी मेगा स्पोर. मेल स्पोर होंगे उसको बोलते हैं माइक्रोस्पोर, फीमेल को बोलते हैं मेगा स्पोर. एंड एग्जाम्पल क्या है बेटा इसका, तो मार्शेलिया इक्वी सॉरी सैनेजिनेला, ये क्या है एग्जाम्पल ऑफ दी हिट्रोस्पोर. अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन मैं आपको करवा रहा हूं बेटा, ये आपको ध्यान से, फ्रेनी का डाउट है. एक सेकंड सर, एंथ्रोजोइट्स विल बी बायफ्लेजलेट इन ब्रायोफाइट एंड मल्टीफ्लेजलेट इन टेरिडोफाइट. बेटा मल्टीफ्लेजलेट इन टेरिडोफाइट. फिर फ्रेनी सर, हाउ कैन वी नो दैट प्रोथेलस विल बी फॉर्म्ड इनटू फीमेल प्रोथेलस एंड मो. फ्रेनी आपका जो डाउट है मैं अभी लेके आ रहा हूं बेटा, यही चीज मुझे अभी बताना था. गुड क्वेश्चन बेटा, वेरी गुड क्वेश्चन. देखो अभी अब क्या है कि मैंने यहां क्या दिखाया, सिर्फ एक ही चार्ट दिखाया. बट अगर प्लांट सैनेजिनेला का है तो सैनेजिनेला पे क्या होगा बेटा, दो कोन होंगे, एक कोन ये और एक ये दूसरा कोन, दो कोन होंगे. इसको बोलते हैं मेल कोन, इसको बोलते हैं फीमेल कोन. अब मेल कोन में से जो स्पोर प्रोड्यूस होंगे, अब यहां पर बेटा मैं इसको मैं रफ करता हूं, ये पार्ट को मैं रफ करता हूं और यहां मैं आपको बताता हूं. मेल और दी फीमेल दो कोन हैं, तो स्पोर कितने बनेंगे, दो टाइप के स्पोर बनेंगे, माइक्रोस्पोर और मेगा स्पोर. सो नाउ हियर द स्पोर आर टू टाइप, वन इज दी माइक्रो स्पोर एंड मेगा स्पोर, दो टाइप के स्पोर बनेंगे. अब ये दोनों स्पोर क्या होंगे, जर्मिनेट होंगे बेटा, दोनों क्या होंगे, जर्मिनेट होंगे. और इसमें से जो प्रोथेलस बनेगा वो प्रोथेलस क्या होगा, मेल प्रोथेलस होगा. इसमें से जो बनेगा प्रोथेलस वो क्या होगा, फीमेल प्रोथेलस होगा. क्या होगा, फीमेल प्रोथेलस. मेल में से जो बनेगा एंथ्री डीएम होगा, यहां जो होगा आर्की गोनियम होगा. इसमें से जो बनेगा एंथ्रोजॉइड होगा, यहां जो बनेगा दैट इज एग. वापस ये दोनों क्या होंगे, फर्टिलाइज होंगे
और क्या बनाएंगे बेटा ये, क्लियर? ये पॉइंट मुझे आपको बताना था फ्रेनी, वेरी गुड क्वेश्चन। ओके बेटा, प्रोथेलस, प्रोथेलस का मतलब है प्रिमिटिव गेमेटोफाइट, इट इज प्रिमिटिव गैमेटोफाइट। क्या है बेटा? गैमेटोफाइट। जैसे ब्रायोफाइट में प्रोटोनेमा था, प्रिमिटिव गैमेटोफाइट, फिर गैमेटोफाइट प्लांट बनता था, वैसे इसमें हम प्रोथेलस बोलेंगे। क्लियर फ्रेनी? पता चला के? डन। अभी भी किसी को डाउट है बेटा बोलना। तो यहां तक आप सबको मेरे ख्याल से पता चल गया होगा। अगर अभी भी कोई डाउट है तो बेटा थम कीजिए, अभी अगर अभी भी कोई डाउट है बेटा तो प्लीज आप मुझे बताइए बेटा, कोई डाउट है वहां पर? अब 2 मिनट का टॉपिक बाकी है, वो मैं एक्सप्लेन कर लेता हूं। केम ना, अब देखो बेटा फ्रेनी, यस क्लियर बेटा। अब देखो बेटा, अब क्या होगा कि यहां पर मैं एक नोट करके लिख रहा हूं बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि फीमेल, फीमेल प्रोथेलस डेवलप्ड ऑन मेगा। क्या है बेटा? जो फीमेल गैमेटोफाइट होगा, फीमेल प्रोथेलस होगा, वो सिंपल, मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बेटा लिखता हूं कि फीमेल, फीमेल गैमेटोफाइट मतलब क्या है? फीमेल प्रोथेलस, इट इज रिटेन, मींस वो कहां रहेगा? दे आर प्रेजेंट ऑन द फीमेल प्लांट बॉडी। फीमेल गैमेटोफाइट इज रिटेन ऑन पेरेंट स्पोरोफाइट, मींस मेल होगा वो पेरेंट पे नहीं होगा, बट फीमेल जो होगा वो कहां रहेगा? पेरेंट के बॉडी के साथ चिपका हुआ रहेगा, पेरेंट बॉडी के साथ चिपका हुआ रहेगा। एंड एंड इंपॉर्टेंट वन मोर पॉइंट, एंड द मेल एंथ्रोजॉइड्स ट्रैवल टूवर्ड्स फीमेल एग एंड फर्टिलाइज एंड एम्ब्रियो डेवलप ऑन फीमेल प्लांट। मींस बेटा यहां पर क्या होगा, जो एंथ्रोजॉइड्स है वो फीमेल तक ट्रैवल करेगा, क्योंकि वो कैसा है? मोटाइल है, मल्टीफ्लैजेलेटेड है, मींस मोबिलिटी करता है, वो फीमेल प्लांट तक जाएगा और फीमेल एग को फर्टिलाइज करेगा, और जो फीमेल एम्ब्रियो बनेगा मींस उसमें से जो प्लांट डेवलप होगा वो किसके ऊपर होगा? फीमेल प्लांट के ऊपर ही डेवलप होगा। ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेटा। क्यों इंपॉर्टेंट है? आगे एक ही लाइन में बता देता हूं, इट सो इट, इसकी वजह से क्या होता है बेटा? इट इज द प्रिकर्सर ऑफ द सीड हैबिट, सो इट इट क्रिएट क्रिएट अ प्रिकर्सर ऑफ सीड हैबिट फॉर इवोल्यूशन। अब ये पॉइंट बेटा कैसे हम समझेंगे, 2 मिनट मुझे दो, सिर्फ 2 मिनट। देखो, आल्गी से थोड़ा डेवलप हुआ कौन आया? ब्रायोफाइट। ब्रायोफाइट थोड़ा डेवलप हुआ कौन हुआ? टेरिडोफाइट। अब टेरिडोफाइट किस में जाने वाला है? तो टेरिडोफाइट डेवलप होके एंजियोस्पर्म एंड जिम्नोस्पर्म, और एंजियोस्पर्म एंड जिम्नोस्पर्म में क्या होता है बेटा? सीड होता है। सीड कहां होता है? तो हम सबको पता है कि जो फीमेल प्लांट है गाइनोशियम, गाइनोशियम के अंदर ओवरी जो होती है, ओवरी के अंदर जो ओव्यूल्स होता है उसमें से हम सीड फॉर्म करते हैं, उसमें से सीड फॉर्म होता है, मींस फीमेल प्लांट के अंदर ही सीड फॉर्मेशन होता है।
अब ये टेरिडोफाइट जो है, ध्यान से बेटा सुनना, ये जो टेरिडोफाइट है वो आगे चल के किस में डेवलप होने वाला है, जिम्नोस्पर्म मींस सीड प्लांट में डेवलप होने वाला है। तो यहां ये जो पॉइंट है, सारे के सारे चीजें फीमेल बॉडी के अंदर हो रही है, ओके। और ये क्या बता रहा है, तो वो बता रहा है सीड हैबिट बता रहा है, मींस आगे चल के सीड हैबिट आएगा ऐसा ये प्लांट शो कर रहा है। इसलिए हम उसको बोल रहे हैं इट इज अ गुड इवेंट फॉर इवोल्यूशन, इट इज अ गुड इवेंट फॉर इवोल्यूशन। के बेटा डायरिया एंथ्रोजॉइड्स मतलब मेल सेक्स गैमेट, मेल गैमेट मतलब एंथ्रोजॉइड्स, जो मेल गैमेट है उसको क्या बोलते हैं बेटा, एंथ्रोजॉइड्स, स्पर्म बोलते हैं वही मेल गैमेट एंथ्रोजॉइड्स। क्लियर बेटा, ये पॉइंट पता चला? यहां पर अगर किसी को कोई डाउट है तो बेटा बोलो, अगर यहां पर किसी को कोई डाउट है तो बेटा बोलो। चलिए बेटा, सिर्फ आपको ये सीड हैबिट वाला जो पॉइंट है उसमें मेरे ख्याल से थोड़ा थोड़ा आपको शायद दिक्कत होगा, पर मैं एक बार और बोल देता हूं कि सीड हैबिट का मतलब क्या है, कि उसके बाद सीड वाले प्लांट आने वाले हैं, इसका इवोल्यूशन हुआ सीड वाले प्लांट में, इसलिए ये सारी चीजें जो सीड फॉर्मेशन में होती है वो यहां स्टार्ट हो गई, इतना याद रखना है बेटा आपको। के चलिए बेटा, है किसी को कोई डाउट? तो नाउ ओनली वन मिनट, दैट इज द क्लासेस ऑफ टेरिडोफाइट। जैसे हमने क्लास ऑफ ब्रायोफाइट पढ़ा था, वैसे टेरिडोफाइट के भी चार क्लास है, और उसकी डिटेल नहीं करनी है हमको, सिर्फ उसके एग्जाम्पल करने हैं। क्या करने हैं? उसके एग्जाम्पल करने हैं कि क्लास ऑफ टेरिडोफाइट क्या है क्लास। तो फर्स्ट है दैट इज सिलोपसीडा, सिलोपसीडा। सेकेंड है बेटा दैट इज लाइकोपसीडा, लाइकोपसीडा। थर्ड वन है दैट इज द स्फेनोपसीडा, क्या है बेटा, स्फेनोपसीडा। एंड फोर्थ है दैट इज टेरिडोपसीडा, टेरिडोपसीडा। ये चार क्लास है, और उसके आपको सिर्फ एग्जाम्पल करने हैं। सिलोपसीडा में आएगा सिलोटम, एग्जाम्पल क्या आएगा बेटा, सिलोटम। लाइकोपसीडा में आएगा लाइकोपोडियम एंड सेलेजिनेला, एग्जाम्पल है बेटा। स्फिनोपसीडा में आएगा इक्विसेटम, इसमें क्या आएगा बेटा, इक्विसेटम। एंड टेरिडोफ्सिडा में आएगा टेरिडियम टेरिस, एंड लास्ट वन इज एडेंटियम, एडेंटियम। तो ये क्या है बेटा, सिर्फ क्लासेस है, जैसे हमने ब्रायोप्सिडा में पढ़ा था, ब्रायोफाइट में हिपेटोकॉप्सिडा एंथोसिरोडोप्सिडा एंड ब्रायोप्सिडा, वैसे ये इसके क्लास है, बट ये क्लास को हमको डिटेल में पढ़ना नहीं है। सिलोपसीडा सिलोटम, लाइकोपसीडा लाइकोपोडियम एंड दी सेलेजिनेला, स्विनोपसीडा एक्विसेटम एंड टेरिडोपसीडा टेरिडियम टेरिस एंड एडेंटियम। क्लियर बेटा? फ्रेनी सर देन प्रोथेलस विल बी जर्मिनेट एंड डेवलप ऑन द फीमेल बॉडी और ऑन द ग्राउंड, ऑन द फीमेल बॉडी बेटा, जो फीमेल प्रोथेलस है वो कहां डेवलप होगा, फीमेल बॉडी के ऊपर ही डेवलप होगा, मेल होगा वो जमीन के अंदर डेवलप होगा या फिर पानी में डेवलप होगा। चलिए बेटा, और किसी को कोई डाउट है बेटा फटाफट, इसके फोटोज भी मैं आपको अभी भेज देता हूं बेटा। इज देयर एनी डाउट, अभी किसी को कोई डाउट है बेटा? है बेटा किसी को कोई डाउट?
ओके एक डाउट रहा, फादर फादर ऑफ ब्रायोफाइट अरे टेरिडोफाइट इज एस एस बीन, प्रोफेसर एस एस बीन, प्रोफेसर एस एस बीर इज द फादर ऑफ टेरिडोलॉजी। देव बेटा आपका डाउट था, फादर ऑफ टेरिडोलॉजी इज एस एस बीर इज द फादर ऑफ टेरिडोलॉजी। क्लियर बेटा, तो मैं ये स्ट्रीम बेटा यहां फिनिश कर दूं अभी। इफ यू हैव नो डाउट, क्लियर आई थिंक सबको पता चल गया बेटा, तो मैं यहां पर ये स्ट्रीम अभी फिनिश कर रहा हूं बेटा। ओके थैंक यू, हैव अ गुड डे। और बेटा कल से नहीं जून जून से आपका नया टाइम टेबल भी आपको मिल जाएगा 1 जून से बेटा। ओके चलिए, तो यहां पर मैं ये स्ट्रीम फिनिश कर रहा हूं। हैव अ गुड डे, थैंक यू।